क्या आप जानते हैं कि अमरूद के पत्ते आपकी सेहत के लिए कितने फायदेमंद हो सकते हैं? अगर आप जानेंगे तो अमरूद से कीमती इसके पत्ते लगेंगे, क्योंकि ये एक नेचुरल हेल्थ बूस्टर है। तो चलिए जानते हैं इसके कई फायदों के बारे में। नंबर 1, ये आपकी पाचन शक्ति को मजबूत करता है। अमरूद के पत्तों में मौजूद फाइबर आपकी डाइजेशन को दुरुस्त करता है। नंबर 2, अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो अमरूद के पत्तों का सेवन करें। ये आपकी बॉडी में फैट को कम करने में मदद करता है। नंबर 3, डायबिटीज के मरीजों के लिए भी अमरूद के पत्ते बेहद फायदेमंद है। ये ब्लड शुगर लेवल को बैलेंस करने में मदद करते हैं। नंबर 4, स्किन केयर में भी अमरूद के पत्ते का जवाब नहीं। इसे पीसकर लगाने से पिंपल्स और दाग धब्बे कम होते हैं। तो अब से अमरूद खाएं और इसके पत्तों का भी पूरा फायदा उठाएं।